जय सीमा न्यूज एक्सप्रेस। आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से शहर की हर खबर पर नजर देखते रहिए। आपका अपना न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए आपके मोबाइल पर ताजा खबरें। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर सबसे पहले हेडलाइन। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न से सम्मानित स्वर्गीय राजीव गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर शनिवार को पंचशील सिटी स्क्वायर मॉल के सामने स्थित राजीव गांधी सर्किल पर कांग्रेस के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने स्वर्गीय राजीव गांधी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए और नमन किया। पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर किया नमन। इस मौके पर शहर जिला कांग्रेस के वर्तमान जिला अध्यक्ष विजय जैन ने कहा कि भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी के संचार क्रांति, कंप्यूटर क्रांति, शिक्षा का प्रसार, 18 साल के युवाओं को मताधिकार का अधिकार, पंचायती राज को सुदृढ़ करना, महिलाओं को 33% आरक्षण देना सहित ऐसे कार्य किए जिनके लिए उन्हें आज भी याद किया जा रहा है। उनकी अकस्मात हुई मृत्यु के बाद उनके अधूरे कार्यों को पूरा करने के लिए कांग्रेस जन कृत संकल्पित है और आज उनकी पुण्यतिथि पर यह प्रण लेते हैं कि भारत की एकता, अखंडता और एकजुटता को बनाए रखने के लिए सभी मिलकर प्रयास करेंगे। भारत रत्न राजीव गांधी पुण्यतिथि के अवसर के ऊपर मैं श्रद्धासुमन अर्पित करता हूं। राजीव गांधी जी संचार क्रांति के अग्रदूत थे। राजीव गांधी जी ने लोकतंत्र को हमेशा मजबूत करने का प्रयास किया। राजीव गांधी जी गुटमृक्ष आंदोलन के अध्यक्ष भी रहे और जिन्होंने देश की एकता के लिए, अखंडता के नाम के ऊपर अपने प्राणों को जो न्यौछावर किया। मैं आज याद करना चाहता हूँ 18 साल के नौजवान को जिन्होंने मताधिकार का अधिकार दिया। उन्होंने आज की तारीख के अंदर महिलाओं को 33% आरक्षण नगर पालिका और पंचायतों में दिया। ऐसी महान शख्सियत की पुण्यतिथि के अवसर पर मेरी तरफ से बहुत हार्दिक संवेदना, बहुत पुण्यतिथि के ऊपर श्रद्धासुमन अर्पित करता हूँ और उनके बताए मार्ग पर चलने का सतत प्रयास करूँगा। आधुनिक भारत के निर्माता, भारत रत्न से सम्मानित पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि पर अजमेर शहर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। राजीव गांधी जी का बलिदान जो उन्होंने अपने देश में जान गंवाई उसको कभी भी भुलाई नहीं हो सकती। तो उन्होंने जो बलिदान हमारे देश के लिए दिया है, हमारे देश में चाहे युवा वर्ग हो, 18 साल का मतदार की बात हो, चाहे IT सेक्टर की बात हो, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, विकास की बात हो, अखंड भारत की बात हो, पंचायती राज की बात हो, सभी क्षेत्रों में उन्होंने जो परचम अपना जो कायम किया और यहाँ तक कि पूरे विश्व के अंदर एक ताकत बन के जो है भारत को उभारा, तो सदैव ही जो स्मरणीय रहेंगे। उन्होंने एहसान हमारे देश के ऊपर इतने हैं कि उन्होंने जो सपना देखा या उनसे पूर्व हमारे जो महापुरुषों ने सपना देखा, उसके विपरीत आज हमारे केंद्र में बैठी हुई सरकार कार्य कर रही है। धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर एक दूसरे को विभाजित करने की जिस तरह से इन्होंने अपनी रणनीति बना रखी और जिस तरह का ये कार्य कर रहे हैं, निश्चित तौर पर निंदनीय है और हम परमपिता परमेश्वर से विनती करते हैं कि इन्हें सद्बुद्धि दे। अखंड भारत जो हमारे नेताओं का सपना है, अखंड भारत बना रहे, सभी जाति धर्मों के अंदर जो है एक दूसरे का सामंजस्य है, सभी का सम्मान और देश की तरक्की, विकास, उन्नति के अंदर सब। अजमेर शहर में बदमाशों के हौसले बुलंद है कि अब राजनीतिज्ञों को भी अपना शिकार बनाने लगे हैं। देर रात जमीनी विवाद को लेकर अजमेर नगर निगम के वार्ड 32 के पार्षद पर जानलेवा हमला कर दिया। वार्ड 32 के पार्षद आरिफ खान पर बदमाशों ने किया जानलेवा हमला। वार्ड 32 के पार्षद आरिफ खान ने बताया कि वह अपने दोस्त कंचन नगर निवासी नफीस के घर से देर रात अपने घर की ओर निकले। गाड़ी का दरवाजा खोलते वक्त हथियारों से लैस होकर आए 5 से 6 बदमाशों ने उन पर हमला कर दिया। हमले में पार्षद खून से लथपथ हो गए। उसके बाद हमलावर मौके से फरार हो गए। इस दौरान वहां से गुजर रहे राहगीरों के देखने पर राजगीर पार्षद को लेकर जेएलएन अस्पताल। ये निंदनीय कृत्य है। मेरे छोटे भाई, मेरे अर्दिल अजीज आरिफ जो मेरे साथ में पार्षद हैं, उन पर जिस प्रकार से योजनापूर्वक, षड्यंत्रपूर्वक और हमलावर बुला करके, जो यूँ कहना चाहिए सुपारी देकर के हमलावर बुला करके उन पर जो जानलेवा हमला हुआ और प्राणघातक हमले के कारण से वो आज यहाँ पर घायल होकर के यहाँ पर आए हैं। उनके सर में चोट लगी है, हाथ में भी फ्रैक्चर है, पूरे शरीर में चोटों के निशान है
और वो बहुत प्राणघातक चोट थी सर की, जिससे वो निकल करके आए हैं। मैं आग्रह करूंगा प्रशासन से, पुलिस से, कि इसमें जो इन्वॉल्व है, षड्यंत्रकारी है, जो मुख्य अभियुक्त है, फारूक नाम शायद उसका है, उनके साथ में जो बाकी लोग हैं उनको भी तुरंत अरेस्ट किया जाए। नहीं तो नगर निगम के सभी साथी पार्षद मिलकर के इसको लेकर के एक आंदोलन का रूप देने वाले हैं, क्योंकि जिस प्रकार से एक जनप्रतिनिधि पर हमला हुआ, और हमले का कारण कोई व्यक्तिगत रंजिश नहीं, केवल मात्र सार्वजनिक रूप से किसी काम को लेकर के की गई टिप्पणी पर आपत्ति जताने पर इस प्रकार का हमला होना, तो जनप्रतिनिधियों की जान माल अगर इस शासन में सुरक्षित नहीं है तो मुझे लगता है कि आगे भी इस प्रकार की घटनाएं करने की इस प्रकार की घटनाएं बढ़ेंगी। जनप्रतिनिधियों हमला होगा तो सरकार को इस प्रकार के जो अपराधी हैं, षड्यंत्रकारी हैं, जो इस प्रकार के हमले करते हैं, उनको तुरंत गिरफ्तार करें और कानूनी कार्रवाई करें। अजमेर शहर में चोरी की वारदातें लगातार बढ़ती जा रही है। शुक्रवार को कचहरी रोड स्थित एक्सिस बैंक डिपॉजिट मशीन में पैसे जमा करवाने आए हेमंत जेठानी का पुत्र पुरुषोत्तम जेठानी को अज्ञात चोरों ने बैंक रम्मी बताकर 3 लाख रुपए की चपत लगा दी और फरार हो गए। अजमेर शहर में चोरी की वारदात लगातार सामने आ रही है। शुक्रवार को कचहरी रोड स्थित एक्सिस बैंक डिपॉजिट मशीन में पैसे जमा करवाने आए हेमंत जेठानी पुत्र पुरुषोत्तम जेठानी को अज्ञात चोरों ने बैंक रम्मी बताकर 3 लाख की चपत लगा दी और फरार हो गए। कोतवाली थाना पुलिस ने पीड़ित की कल दिनांक 20/5/22 को पुलिस थाना कोतवाली पे परिवादी श्री हेमंत जेठानी पुत्र श्री पुरुषोत्तम जेठानी निवासी चांद बावड़ी आसाम अजमेर ने एक रिपोर्ट दी कि मैं कचहरी रोड एक्सिस बैंक में पैसे जमा कराने गया था। सट्टा खेलते 7 सटोरियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पकड़े गए सटोरियों से कुल 1,10,850 रुपए की राशि बरामद हुई। सिविल लाइंस थाना पुलिस ने रामगंज थाना प्रभारी प्रभिक्षु IPS सुजीत शंकर के निर्देशन में शुक्रवार रात आजाद पार्क के सामने घुमटियों और थड़ियों पर अवैध रूप से सट्टे की खाई वाली कर रहे थे 7 सटोरियों को गिरफ्तार किया। पकड़े गए सटोरियों से कुल 1,10,850 रुपए की सट्टा राशि भी बरामद की गई। सट्टा खेलते 7 सटोरियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। अमाउंट जब्त किया है। ये आज दिनांक का मामला है, जिस पर रामगंज थाने के मनीष कांस्टेबल व हेम सिंह कांस्टेबल ने जरिए टेलीफोन सूचना दी कि आज़ाद पार्क के सामने खाईवाली चल रही है, जिस पर मैं हमरा जाब्ता के मौके पर पहुंचे, जहां पर लगाईवाल व खाईवाल सहित 7 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है, जिनसे कुल सट्टा रकम 1,10,800। पिछले 3 साल से कैंसर जैसी बीमारी से जूझ रहे 45 वर्षीय मनोज कुमार ने शुक्रवार रात फांसी का फंदा लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। साल से कैंसर जैसी बीमारी से जूझ रहे 45 वर्षीय मनोज कुमार ने शुक्रवार रात फांसी का फंदा लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। परिजनों की सूचना पर मौके पर पहुंची अलवर गेट थाना पुलिस ने शव को जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय की मोर्चरी में रखवाया, जहां पोस्टमार्टम के बाद शव को परिजनों को सुपुर्द कर दिया गया। कैंसर की बीमारी पीड़ित मनोज कुमार ने फांसी का फंदा लगाकर जीवन लीला समाप्त कर दी। मनोज कुमार नाम था। ये कम से कम 3 साल से कैंसर से पीड़ित था, तो उसके चक्कर के अंदर बहुत इलाज कराया, लेकिन क्या उसके बाद में उनका मुँह है ना बिल्कुल खुलना बंद हो गया था, तो वो हूँ हाँ के अलावा कोई बात नहीं कर पाता था। क्या करते थे ये क्या कलर पेंट का काम करते थे पहले, फिर उसके बाद में इन्होंने बिल्कुल बंद कर दिया। कहाँ लगाई फांसी? ये अपने घर के बाहर ही लगाई, बच्चे सब सो रहे थे जी। मेरे को 6:30 बजे फ़ोन करा। और क्या वारदात हुई है? ये मनोज कुमार नाम सेवाराम, जाति कोड़ी, उम्र 47 साल, निवासी गुजर धरती, जिसने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। कैंसर से पीड़ित था और इसको जांच को जेल में रखवाया गया है। घर में लगाई फांसी? हाँ, घर में लगाई। क्या कारण? कारण तो कैंसर का बता रहे हैं। कैंसर जी, कैंसर हो गया था इसको। बीमारी के कारण बताइए। करता क्या था ये फुट काम करता था, खुले में। ठीक सर, आपका नाम? घनश्याम सिंह एडवोकेट। एंड्रॉइड 10 प्लस मोबाइल चोरी
प्रभारी के सहयोग से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की। थाना पुलिस ने दरगाह थाना क्षेत्र में गत 29 जनवरी 2022 को दरगाह में झंडे की रस्म के दौरान क्लोजिंग में एंट्री 10 लाख मोबाइल फोन के आरोपी को गुजरात की सूरत सिटी में पुलिस थाना लिंबायत के थाना प्रभारी की सहयोग से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की। पुलिस उससे पूछताछ में जुटी है। दरगाह थाना प्रभारी दलबीर सिंह ने बताया कि 18 मई 2022 को दिल्ली गेट निवासी शौकत अहमद पुत्र अब्दुल रहमान ने एक लिखित में शिकायत थाने में दी थी। उसका 29 जनवरी 2022 को दरगाह में हुए झंडे की रस्म के दौरान एक सैमसंग नोट 10 प्लस चोरी हुआ। इस संबंध में अज्ञात आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके आरोपी को तलाश शुरू की गई। जिला पुलिस अधीक्षक विकास शर्मा के निर्देशों पर एक टीम का गठन भी किया गया, जिसका निर्देशन अतिरिक्त जिला पुलिस अधीक्षक विकास सागवान कर रहे थे। उन्हीं के निर्देशन में गठित टीम ने तकनीकी सहयोग से चोरी का फोन गुजरात के सूरत सिटी थाना क्षेत्र के बाद व्यक्ति को आइडेंटिफाई करना और उनके पीछे कहाँ गई है उसको आइडेंटिफाई करके लेना एक बड़ा चैलेंज था। तो उसमें सीसीटीवी कैमरों की हेल्प से लेडी को आइडेंटिफाई किया गया और अमरावती महाराष्ट्र में उनका जाना सामने आया। वो टीम ने अपने इंटेलिजेंस से गैदर किया और फिर वहाँ अमरावती में वहाँ के कमिश्नर साहब, डीसीपी साहब और वहाँ के एसएचओ की मदद से उनको दस्तयाब किया गया और इस वारदात में जो गहने गए थे, पर्स गया था, उन सभी को कम्प्लीटली रिकवर किया गया है। पन्ना जड़ित ये एक आभूषण है, तो मार्केट वैल्यू अच्छी है इसकी और एक इमोशनल जुड़ाव होने के कारण भी इसको जल्दी किया गया है। तो इस टीम में विशेष ड्यूटी कर रही है। कौन इसमें शामिल थे? इसमें समीना नाम की एक महिला है जिनको किया गया है और अभी उनका ही इन्वॉल्वमेंट सामने आया है और बाकी अगर कोई आएगा तो हम इस केस में आगे भी प्रोसीड करेंगे। इनके क्राइम रिकॉर्ड के बारे में जानकारी प्राप्त की जा रही है, पर चूंकि बाहर से आगे इस तरह की वारदात राजस्थान नेहरू चिकित्सालय राजस्थान नर्सेज एसोसिएशन चैलेंज मेडिकल कॉलेज एवं चिकित्सक संघ विभिन्न समस्याओं को लेकर गेट मीटिंग कर विरोध प्रदर्शन किया। जिंदाबाद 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 नर्सेज एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हम हमारा हक मांगते हैं, किसी से भीख मांगते। हम हमारा हक मांगते हैं, किसी से भीख मांगते। सीएच एकता जिंदाबाद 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 नर्सेज एकता जिंदाबाद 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 नर्सेज एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हम हमारा हक किसी से भीख मांगते। सीएच एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। गहलोत सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। गहलोत सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। होश में आके नौकरी दो, नौकरी दो, नौकरी दो। हमें हमारी नौकरी दो, नौकरी दो, नौकरी दो। गहलोत सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। नर्सेज एकता जिंदाबाद, नर्सेज एकता जिंदाबाद, नर्सेज एकता जिंदाबाद। आज राजस्थान नर्सेज एसोसिएशन के प्रदेश आह्वान पर पूरे राजस्थान में जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं, जिला अस्पताल हैं, उनमें कोविड हेल्थ सहायक व संविदा कर्मचारियों के सपोर्ट में गेट मीटिंग कर सांकेतिक गेट मीटिंग कर विरोध दर्ज कराया जा रहा है। अजमेर मेडिकल कॉलेज में भी आज सांकेतिक गेट मीटिंग करके विरोध दर्ज कराया रहा है। पूरे चिकित्सालयों में राजस्थान के जितने भी चिकित्सालय हैं, CHC PHC हैं, सभी में नर्सिंग स्टाफ की भारी कमी है। साथ में जो सरकार ने कोविड हेल्थ सहायकों को अभी 30 अप्रैल को जो कार्य मुक्त किया था, जिससे चिकित्सालयों में नर्सिंग स्टाफ की भारी कमी हो गई है। हम चाहते हैं कि जो कोविड हेल्थ सहायक है जिनको अभी निकाला है, उनको पुनः बहाली करते हुए उनको नौकरी दी जाए, जिससे उनके जो परिवार का लालन पालन है वो अच्छे से चल सके। आज वो बेघर हो गए हैं, इसलिए राजस्थान का समस्त नियमित कर्मचारी उनके साथ में खड़ा है और अगर सरकार उनकी मांग। नमस्कार दोस्तों, मैं मधु इजाजत चाहते हैं, फिर मिलेंगे ताजा खबरों के साथ।